आज जिंदगी का सबसे दर्दनाक और सबक का सबक आपके साथ शेयर करने लगी हो मेरी कजन की शादी को भी चार साल ही गुजरे थे कि किसी बात पर उनका झगड़ा ऐसी शिद्द अख्तियार कर गया कि शोहर का गुस्सा कंट्रोल से बाहर होने लगा बस फिर जलती पर तेल का काम बीवी के तीखे अल्फाज करते रहे नौबत बीवी की तलाक के मुतालबे तक पहुंच गई शीद गुस्से की हालत में बीवी अपने शोहर से कहने लगी, अगर तुम मर्द हो तो मुझे तलाक वाकई में मर्द हो तो मुझे तलाक दो हालांकि उसकी बीवी नेक पाक और अच्छी सीरत वाली औरत थी लेकिन ये सब गुस्सा की हालत में उसकी जबान से निकल रहा था और इस मौका पर शैतान पूरी कोशिश में था कि मियाँ बीवी को एक दूसरे से अलग कर दे औरत का गुस्सा जब अपनी इंतहा को पहुंचा गया मेरा फैसला और वो रहा दरवाजा जिस दरवाजे ऐसी तुम मेरे साथ आई थी अगर अब आपको यकीन आ गया है की मैं मर्द हूँ तो अभी चुप चाप उठो और चली जाओ ले जी सारे शोर शराबे को एकदम जैसे सांप सूं गया हो हर तरफ खामोशी सी हो गई औरत उठी अपना सामान बांधकर तैयारी की और अपने मैके रवाना हो गई जब यह बात लोगों में फैली तो किसी को यकीन नहीं हो रहा था कि आदमी बड़ा नेक और दिल है ये कैसे हो सकता है कि वो अपनी बीवी के साथ ऐसा बर्ताव करे उधर मैके में बीवी के दिन गुजरते गए और आहिस्ता आहिस्ता इसका दिल वहाँ घुटने लगा इसे तन्हाई सताने लगी सब इसे बोझ समझने लगे वो लाख कोशिश के बावजूद अपनी इज्जत और वक़ार को बरकरार नहीं रख पा रही थी तो एक दिन उसने लोगों के ताने और से तंग आकर यही फैसला किया कि या तो खुदकुशी कर लूँ या इसी शोहर से दोबारा मिन्नत करके सुलह कर, कर लूँ क्योंकि अब इसकी जिंदगी आज़ाब से कम नहीं थी खैर लाख सोच बचार के बाद उसने शोहर को फोन कर दिया और रोने लगी तुम मेरा सब कुछ हो मैं तुम्हारे बगैर नहीं रह सकती मेरी गलती ने मुझे माशरे के सारे रूप दिखा दिए है मुझे इस तरह की जिंदगी मजीद नहीं जीना आदमी ने कहा उम्मे मोहम्मद तुम आखिर अब मुझसे क्या चाहती हो बीवी ने कहा मैं गलत थी माना कि तुम मर्द हो लेकिन मैं गुस्से में थी और ऐसा मुतालबा कर बैठी जिसकी सजा शायद मुझे सारी जिंदगी अब भुगतना पड़ेगी मैंने इस दिन आपसे तलाक का मुतालबा करके अपनी जिंदगी को तबाह कर लिया आदमी ने जवाब दिया ये तो तुम्हारा मुतालबा था जो मैंने पूरा किया अब तो आपको यकीन हो गया होगा कि मैं मर्द हूँ बीवी ने कहा मुझसे मुआरे की सख्तियाँ अब मजीद बर्दाश्त नहीं होती मेरी नादानी मुझे ले डूबी आदमी ने जब देखा कि औरत उसके सामने अपनी बेबसी और दुख का इजहार कर रही है तो उसने कहा अच्छा जाओ जरा वो लिफाफा खोल कर देखो तो जो मैंने तुम्हें लिख कर दिया था औरत ने फोन होल्ड किया दौड़ती हुई गई खत खोला तो देखकर हैरान रह गई इसमें लिखा हुआ था मेरी प्यारी उम्मी मोहम्मद अगर आसमान जमीन पर भी गिर जाए तब भी मैं तुम्हें हरगिज हरगिज तलाक नहीं दूंगा दुनिया को बनाने आज आप गुस्से में हैं, लेकिन वक्त गुजरने पर आपका गुस्सा नर्म हो जाएगा और आपको अपने खामत के घर में मिलने वाला मुकाम और सुकून की याद सताएगी मैं सिर्फ आपको इतना वक्त मुहैया करना चाहता हूँ कि आपको शोहर के घर और घर के बगैर की जिंदगी का फर्क समझ आ जाए ये था असल कागज जो उसने उस वक्त अपनी बीवी को दिया था लेकिन बीवी उसे तलाक का पैगाम समझ कर बगैर खोले ही रख कर बैठी रही बीवी पढ़ कर धाड़े मार मार कर रोने लगी आए मेरे सरताज आप तो मर्दों के भी मर्द निकले अगर आपने उस वक्त हिकमत ना अपनाई होती तो मैं सारी जिंदगी के लिए जिल्लत समेट रही होती या अल्लाह मुझे माफ कर दे या अल्लाह मेरे शोहर को सलामत रख अल्लाह सब औरतों के शोरों को हमत और तहमुल से अपनी खबातिन से पेश आने की तोफीकता फरमा नासरीन किस तरह मर्द की उजड़ते उजड़ते घर को दोबारा रौनक मिल गई। यही असल मर्दानगी है यही मरहज नफी भी है प्यारे रसूल अकरम अक्रम सलम का फरमान है कोई मोमन मर्द अपनी ममना बीवी ऐसी बुक्स ना रखे और ना ही इसे अपने से जुदा करे अल्लाह से दुआ है कि सभी करानों को अपनी रहमत से शादबाद रखें और मियां बीवी में मोहब्बत के सच्चे रिश्ते कायम रखें आमीन